अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल किविक्स एंटरटेनमेंट फैक्ट्री। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक अच्छी सी चीज़ को बताऊंगा जो क्यूबर्स और क्यूब लवर्स के लिए एक गिफ्ट है। तो इस सबसे पहले आपने प्ले स्टोर पे जाके ज़रा सर्च करना है। मैंने पहले से किया है। अगर आपने इस ऐप को नहीं डाउनलोड किया, जल्दी से डाउनलोड करना है, उसको ओपन पे क्लिक करना है और एक सेकंड आप लोग को गाइड भी तो करना ही है। और आपने सर्च करना है इसके अंदर मैग्नेटिक क्यूब, MAGNETIC मैग्नेटिक क्यूब। तब आपने क्लिक करना है इसके ऊपर। शुरू में आपको थोड़े से एक्सपेंसिव मिलेंगे, यानी ये एक्सपेंसिव है मगर थोड़ा सा मानना पड़ेगा। काफ़ी अच्छी ट्रेनिंग्स हैं मगर एक्सपेंसिव होता है। तो आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, थोड़ा सा और तो आपको ये मिलेगा स्टेबल स्ट्रक्चर वाला, जो जिस पे मैंने क्लिक किया है। अब आपने इसके ऊपर ऐसे जूम करना है। स्टेबल स्ट्रक्चर, प्रोफेशनल इनर कोर इम्प्रूव्स द क्यूब सो ओवरऑल परफॉर्मेंस विच मेक्स द क्यूब मोर स्टेबल। एंटी पॉप डिजाइन, एंटी पॉप फीट ऑन एज pieces put the popping problem to an end. Adjustable facility, screws and spring inside cube made adjustable. You can get a satisfying hand feeling depending on personal preference. Open cap to adjust the tensioning. तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा है। और ये मैग्नेटिक क्यूब है, सिंपल क्यूब नहीं, मैग्नेटिक। और प्राइस 510 और डिलीवरी चार्जेस 110% फ्री। तो ये बेस्ट क्यूब है अगर अभी तक आपने कोई भी क्यूब बाय नहीं किया। जो सा नॉर्मल क्यूब होता है ची का, वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं चीप, वो भी 299 का मिलता है। मेरे ख्याल से उससे अच्छा और उससे सस्ता कोई क्यूब नहीं मिल सकता उस बजट में। मगर ये बस 510 का थोड़े से और पैसे मिला के इतना अच्छा क्यूब मिल रहा है। तो जल्दी से इसको, आज की वीडियो में इतना ही था। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जल्दी से जाके इस ऑफर का फ़ायदा उठाएं।